हाय फ्रेंड्स, मैं डॉक्टर शालिनी आले आप सभी का मेरे इस यूट्यूब चैनल में स्वागत करती हूँ। आज मैं आपको कफ के बारे में बताऊँगी। खांसी जिसे कहते हैं हिंदी में। खांसी जो होती है वो बहुत ही कष्टप्रद और हानिकारक होती है। खांसी की दवा होम्योपैथी में अलग अलग पेशेंट में सिम्टम्स के अनुसार अलग अलग मेडिसिन दी जाती है। बहुत सी खांसी जो होती है पोस्ट नेजल ड्रिप के कारण होती है। पोस्ट नेजल ड्रिप जो होता है उसमें सिम्टम्स आते हैं हॉर्स वॉइस, कर्कश वॉइस, ओकेजनली कफिंग रहेगा, आकस्मिक अचानक से उसका कफ आएगा, सोर थ्रोट रहेगा, गले में खराश, बर्निंग फीलिंग इन थ्रोट, जलन फील होगा थ्रोट में, गले में, परसिस्टेंट कफ रहेगा, लगातार उसे खांसी आएगी, लूजिंग योर वॉइस लूज हो जाएगा, स्क्रेची, टिकलिंग और ईचिंग फीलिंग होगी बैकअप थ्रोट में। फीलिंग जो होगी नीड टू क्लियर योर थ्रोट, जैसे कि उसको लगेगा कि अपने थ्रोट को क्लियर कर ले क्योंकि उसके कफ भरा होता है उसके थ्रोट में। तो इस तरह से पोस्ट नेजल ड्रिप के सिम्टम्स हैं और इसके कारण ही अधिकतर कफ और खांसी आती है। इसके अलावा हमें चाहिए कि राइनाइटिस और साइनसाइटिस को भी हम ठीक करें ताकि अच्छे से कफ ठीक हो पाए। राइनाइटिस का मतलब होता है इन्फ्लामेशन ऑफ म्यूकस मेम्ब्रेन लाइनिंग द नोज़ की लाइनिंग की जो म्यूकस मेम्ब्रेन होती है, वल्गम होता है, उसका इन्फ्लामेशन हो जाता है। साइनोसाइटिस मीन्स होता है इन्फ्लामेशन ऑफ पेरानीजल साइनस। अब कुछ होम्योपैथी दवाइयाँ हैं जो कि हम कफ में बहुत ही अच्छी इफ़ेक्टिव होती है, असरदारक होती है। तो ये इसमें से दवाइयाँ हैं। फर्स्ट है ब्रायनिया एल्बम 30। इसका पेशेंट जो होता है वह खांसी को बहुत ज़्यादा फील करता है। खांसी जो होती है उसका ओरिजिन स्टमक से लेकर चेस्ट तक रहता है। सूखी खांसी होती है और जब वो आसपास घूमता है और हीटेड रूम में जाता है तो उसे अच्छा फील होता है, आराम फील होता है। और ये पेशेंट जो होता है वो ठंडे पानी को पीता है तो उसे बहुत ही अच्छा लगता है। तो इस तरह इसका पेशेंट होता है ब्रायनिया एल्बम का और इसे दी जाती है। इस मेडिसिन को हम ब्रायनिया एल्बम 30 को 4 ग्लोबुल्स दिन में 3 बार देंगे। दूसरी मेडिसिन है ड्रोसेरा। इसका जो पेशेंट होता है वह लगातार खांसी आती है उसे फिट्स के साथ, कर्कश आवाज़ रहेगी, बेसुरी कटी फटी आवाज़ रहती है इस पेशेंट की और चेस्ट में दबाव फील करता है और उसे लेटे रहने से और बातें करते रहने से बहुत आराम फील होता है। तो इस पेशेंट को हम ड्रोसेरा 30 4 ग्लोबुल्स एक दिन में 3 बार देंगे। और इसी तरह से थर्ड मेडिसिन है काली बाइक्रोमियम 30। खांसी के साथ इसके जो स्टर्नम से लेकर रिब्स जो होती है, ब्रेस्ट रिब्स, उससे लेकर शोल्डर तक की उसको पेन होगा। और साथ में पेन जो होगा वह डंक मारने जैसा पेन रहता है और चिपचिपा रोपी बलगम, मतलब कि कफ निकलता है और साइनस से इसका कफ निकलता है। तो ये काली बाइक्रोमियम 30 है। इसको हम 4 ग्लोब्यूल्स एक दिन में 3 बार देंगे। अब है फोर्थ मेडिसिन पल्सेटिला 30। इसमें अत्यधिक कफ प्रोड्यूस होता है दिन के समय और सूखी खांसी आती है रात के समय। और इस पेशेंट को आराम महसूस होता है लेटे रहने से और चुपचाप बैठे रहने से। और इसका जो कफ होता है वह गाढ़ा येलो डिस्चार्ज होता है। और इसका जो चाइल्ड रहेगा वो चाहेगा कि उसे धीरे से स्लोली कैरी किया जाए। अब है और इस मेडिसिन पल्सेटिला 30 को 4 ग्लोबुल्स दिन में 3 बार देंगे। फिफ्थ मेडिसिन स्पॉन्जिया टोस्टा 30। इसका जो पेशेंट है उसको होलो कफ होगा, जैसे कि भोंकता हुआ कफ रहेगा, खांसी रहेगी। और पेशेंट की चेस्ट में अकड़न जकड़न के साथ में पेन फील होगा, साथ में उसका वोकल कार्ड जो रहेगा वह पेनफुल रहेगा। और इसका पेशेंट जो होगा वह कच्चे गीले नरम खाने पीने से उसका सिम्टम्स जो होते हैं वो बढ़ जाते हैं। चेस्ट में उसे दर्द रहेगा, म्यूकस मेम्ब्रेन उसकी ड्राई रहेगी।
तो ये है स्पॉन्जियोटोसा 30 और इसको देंगे फॉर ग्लोब्यूल्स एक दिन में 3 बार। 7th मेडिसिन र्यूमैक्स 30, इसका जो पेशेंट रहेगा वो गले के गड्ढे, उसे जो होता है गले के जो गड्ढा होता है उससे वो और सांस नली से खांसी की गुदगुदी से खांसी आती है और अत्यधिक बलगम निकलता है। चेस्ट में गीला कच्चापन और जलन होती है और ठंडी हवा से निकलने से इसको आराम मिलता है। तो र्यूमैक्स 30 को भी 4 ग्लोब्यूल्स दिन में 3 बार देना है। और 8th मेडिसिन लेक्सिस 30 थ्रोट में क्या होता है कि इसको थ्रोट में अगर टच किया जाता है इस पेशेंट को तो वह कफ इसका उत्तेजित हो जाता है और इसके थ्रोट में उसे ऐसा लगता है जैसे कि रोटी का टुकड़ा फंसा पड़ा है और इसे सोते समय प्लेग की खांसी आती है। इस तरह से लेक्सिस 30 का ये पेशेंट है और इसको 4 ग्लोब्यूल्स दिन में 3 बार देना है। तो ये इस तरह से इस खांसी की मेडिसिन होम्योपैथी मेडिसिन देना है पेशेंट को। और